नालायक बंदर को श्राप मिला था। हर दिन एक जानवर मारना होता है। ये आखिरी खरगोश था। बंदर उसे भी मार देता है, लेकिन अब बंदर भी मरने वाला था, क्योंकि बंदर ने सारे जानवर मार दिए थे। अब बंदर मरने के डर से एक खड्डा बनाता है और खरगोश का बीज लगा देता है। फिर पानी ढूंढने जाता है, लेकिन पानी की एक बूंद नहीं मिलती है। फिर एक नारियल का पेड़ मिल जाता है। चालाक बंदर ढेरों नारियल जमा कर लेता है और गड्ढा को नारियल पानी से भर देता है। फिर बंदर अगले दिन देखता है तो पेड़ हजारों बंदरों के बच्चों से लदा था। गुस्साया बंदर उदास हो जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।